So today I'm going to start from the quotation of Duke Metternich, when France sneezes, Europe catches cold. अभी मैंने बोल ही दिया है कि ड्यूक मेटरनिच क्या, तो अब आपको पता चल गया होगा। पेपर में पूछ लेते होते हैं, हु सेड व्हेन फ्रांस स्नीजेस यूरोप कैचेस कोल्ड, तो ड्यूक मेटरनिच। तो क्यों कहा उसने, बिकॉज देयर वाज रेवोल्यूशन, फर्स्टली देयर वाज रेवोल्यूशन इन फ्रांस, 1830 में देयर वाज रेवोल्यूशन इन फ्रांस, ड्यूरिंग ट्रीटी ऑफ वियना बॉर्बन किंग केम टू पावर इन फ्रांस, बट दिस रिवोल्ट वॉज बाय लिबरल्स इन 1830, देर वॉज रिवोल्ट बाय लिबरल्स, लिबरल्स ओवर थ्रो द बॉर्बन किंग एंड लुइस फिलिप नेम लर्न रखना, लुइस फिलिप बिकेम द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ फ्रांस इन 1830। अब मैं आपको ऑप्शंस में पूछूं, इन 1830 हु बिकेम द रूलर ऑफ फ्रांस, लुई 16, लुई 15, लुई फिलिप, नन ऑफ दीज, लुई फिलिप। तो आपको इस वे से अगर पता ही नहीं होएगा तो आपने तो लुई 16 भी कर देना। तो हु बिकेम द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ फ्रांस इन 1830, लुई फिलिप, he became the constitutional monarch by किन्होंने बनाया, liberals। next, after seeing France there was revolt in, अब फ्रांस को देख के revolt हुआ बेल्जियम में, and this led to the Belgium away from the United Kingdom of Netherlands, Belgium United Kingdom of Netherlands से separate हो गया। This led to the breaking away of Belgium from the United Kingdom of Netherlands. And next, आपने बताना है revolt in Greece. यहाँ पे कितने सारे questions बनेंगे? Revolt in Greece. तो यहाँ पे आपने बताना है people of Greece were Christians. They were under the control of Muslims. Under the control of Ottoman Empire Sultan of Turkey. As they were Christians, they were ruled by Muslims, so they were not treated properly. They wanted to get freedom from Muslim rule. They declared their war of independence. अभी ये सारे one mark के questions हैं. Greeks declared their war of independence in 1821. 1821 में उन्होंने अपनी war declare की. European countries helped Greece in this war of independence. European countries had great respect for Greek culture. Greece was known as cradle of Europe. One more questions ban rahe hain sare. Greece was known as cradle of Europe because European countries had great respect for Greek culture. Lord Byron was an English poet. He collected funds for this war of independence, but he died in 1824 due to fever. So European countries forced Sultan of Turkey ko European countries ne force kiya to sign the Treaty of Constantinople. With this treaty in 1832, Greece became an independent nation. अब देखो मैंने कितने वन मार्क क्वेश्चंस बोले। Who became the constitutional monarch of France in 1830? Louis Philippe. In 1830 there was revolt in France by liberals, conservatives or revolutionaries? Liberals. After France there was revolt in Switzerland, Australia, Belgium. Next is Greeks were under the control of Sultan of Turkey. They were under the control of Sultan of Turkey. Next, Greeks declared their war of independence in 1821. Who collected funds for the Greek war of independence? Lord Byron.
Who was Lord Byron? He was an English. In which year Lord Byron died? 1824. In which year Greece became an independent nation? 1834. With which treaty Greece became an independent nation? Treaty of Versailles, Treaty of Vienna, Treaty of Constantinople. With Treaty of Constantinople, Greece became an independent nation. तो ये सारे कितने सारे वन मार्क क्वेश्चंस इस टॉपिक में से बन गए. तो ये जो सारा रिवोल्ट है, हु सेड व्हेन फ्रांस नीड्स यूरोप कैचेस कोल्ड, ड्यूक मेटरनिच. क्यों कहा था? क्योंकि कोई डिजीज तो स्प्रेड हुई नहीं थी. उसने इसलिए बोला था कि फर्स्ट रिवोल्ट टुक प्लेस इन फ्रांस एंड आफ्टर सीइंग फ्रांस देयर वर रिवोल्ट्स इन अदर यूरोपियन कंट्रीज. अब इसके बाद टॉपिक आता है रोमांटिसिज्म. यू हैव डन इट बिफोर इन डिटेल. रोमांटिसिज्म, रोमांटिसिज्म का पूछ सकते हैं. It was literary and artistic movement. है क्या थी? Literary and artistic movement. It was literary and artistic movement. अब आपको इनमें इसमें जो जो नाम दिए हुए हैं ना, आपको वो लर्न करने हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे जॉन गॉटफ्राइड दिया हुआ है. जॉन गॉटफ्राइड रोमांटिक, आप कह सकते हो रोमांटिक स्कॉलर्स, पोइट्स, ड्रामाटिस्ट, मैं सबके नाम बोलूंगी. ठीक है, तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि रोमांटिसिज्म था क्या. लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक मूवमेंट ऑफ दैट टाइम. जॉन गॉटफ्राइड का ना इन्होंने ईयर भी दिया हुआ है, बर्थ का, डेथ का भी दिया हुआ है. अगर बुक में है तो दे कैन आस्क. 1744 जॉन गॉटफ्राइड फादर नेम है उसका पूरा. 1744 में बर्थ हुआ, 1803 में डेथ हो गई. ठीक है, अब ये था कौन? ही वॉज जर्मन फिलोसफर. ही वॉज जर्मन फिलोसफर. 1744 में उसका बर्थ हुआ, 1803 में उसकी डेथ. किसका? 1807 में बर्थ हुआ था जेनोवा में. देखो जरा आपको याद है, वेरी गुड मेजनी. 1744 टू 1803 जॉन गॉटफ्राइड फादर था कौन वो? ही वॉज जर्मन फिलोसफर. ही वॉज जर्मन. अब यहाँ पे देखो कितने क्वेश्चंस हैं जो आपको लगेगा कि ये शायद नहीं आते ऐसे, पर आ जाने. दास्क वोल्क किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे? कॉमन पीपल. दास्क वोल्क, ये कितने सारे सैंपल पेपर्स में मैंने ये क्वेश्चन देखे हैं. दास वोल्क कॉमन पीपल को रिप्रेजेंट कर रहा है ये. आपको पूछ सकते हैं दास वोल्क रिप्रेजेंट कॉमन पीपल इन जर्मनी. कॉमन पीपल इन जर्मनी. और साथ में फिर आपको लर्न करना वॉक्स जीस्ट. वॉक्स जीस्ट ये भी आप लिख लो. वॉक्स जीस्ट नेशन. नेशन दास वॉल कॉमन पीपल वॉक्स जीस्ट नेशन. नेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है. लर्न इट. जॉन गॉटफ्राइड हर्डर 1744 टू 1803 जर्मन फिलोसफर. फिर आपने दास वोल्क एंड वॉक्स जीस्ट वर्ड का पता होना चाहिए किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये वर्ड. ठीक है, नेक्स्ट इज डिलक्रोइक्स. यहाँ पे दिया हुआ है डिलक्रोइक्स. ये पिक के नीचे देखो डिलक्रोइक्स. वैसे भी ये मैंने पहले करवा दिया हुआ है, बट अब तो ये 100% आ जाने हैं क्योंकि पिक वाले क्वेश्चन भी आने हैं. डिलक्रोइक्स था कौन? ये फ्रेंच आर्टिस्ट. ही वाज फ्रेंच. कौन सी पेंटिंग बनाई थी इसने? ही प्रिपेयर्ड अ पेंटिंग इन विच ही शोड ग्रीक्स वर क्रूअली किल्ड बाय टर्क्स. ग्रीक्स वर क्रूअली किल्ड बाय किसके? क्या भर दी इसने स्पेक्टेटर्स के मनों में? In this way, he felt the feelings of nationalism among the spectators. जो भी उस पेंटिंग को देखेगा, जो ग्रीक्स उस पेंटिंग को देखेंगे, उनके मनों में कैसी फीलिंग्स आएंगी? नेशनलिज्म. ठीक है, तो डिलक्रोइक्स का आपको लर्न करना है. ये इन्होंने ईयर भी बताया हुआ है 1824 में उसने ये पेंटिंग बनाई थी. ठीक है, डिलक्रोइक्स ही वाज फ्रेंच आर्टिस्ट. नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है आपका कैरल कर्पिंस्की. कैरल कर्पिंस्की, यहाँ पे पहले तो उन्होंने ना
पोलैंड बताया हुआ है, पोलैंड वाज गिवन टू ग्रेट पावर्स, हम सिर्फ रशिया कहते हैं, ठीक है, रशिया, प्रशिया, ऑस्ट्रिया, मीन्स कुछ कुछ पार्ट्स इनके पास थे पोलैंड के, तो वहां पे ये ना लिख देना कि अकेला पोलैंड वाज गिवन टू, नो डाउट हम कहते हैं मेजर पार्ट पोलैंड का रशिया के पार्ट था, पर अगर ये क्वेश्चन इस फॉर्म में आ गया कि वो थ्री बिग पावर्स बताओ जिनके पास पोलैंड था, फिर आपने वहां पे कंफ्यूज होना कि हमने तो थ्री पावर्स पढ़ी नहीं है, तो वो थ्री पावर्स कौन कौन सी थी जिनके अंडर पोलैंड था, रशिया, प्रशिया, ऑस्ट्रिया, रशिया, प्रशिया एंड, आपको ट्रीटी ऑफ वियना वाली कंट्रीज याद है ना, ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया, उसमें से ब्रिटेन निकाल दो अपने आप याद रहेगा, रशिया, प्रशिया एंड ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन को निकाल दो बस। तो पहले तो ये याद करो कि पोलैंड बिग पावर्स के अंडर था। अब जो रशियन थे ना, दे डिड नॉट अलाउ पोलिश पीपल टू स्पीक देअर लैंग्वेज एंड डोमिनेटेड दम। अब यहाँ पे आपको एक नेम लर्न करना है, कैरल कुरपिंजकी, कैरल कुरपिंजकी, ही वाज पोलिश राइटर, पूछा जा सकता है हु वाज कैरल कुरपिंजकी, ही वाज पोलिश राइटर एंड ही इनकरेज द पीपल ऑफ पोलैंड टू स्पीक देअर लैंग्वेज, रशियन गवर्नमेंट फोर्स पोलिश पीपल टू गिव, पोलिश प्रीस्ट को फोर्स किया रशियन गवर्नमेंट ने टू गिव रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस इन रशियन लैंग्वेज, नॉट इन पोलिश लैंग्वेज, कैरल क्रिपिंस्की इनकरेज देम टू गिव इंस्ट्रक्शंस, रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस इन पोलिश, नॉट इन रशियन, सो पोलिश प्रीस्ट प्रेफर टू गो टू साइबेरियन जेल्स, पूछा जा सकता है जेल्स कौन सी जेल्स में वो चले गए, साइबेरिया की जेल्स में, कहाँ की जेल्स में, साइबेरिया की जेल्स में, बट दे डिडंट गिव देयर इंस्ट्रक्शंस इन रशियन लैंग्वेज। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि आपको ये लाइन क्या बताती है कि कैसे नेशनलिज्म स्प्रेड हुआ, थ्रू पेंटिंग, थ्रू लैंग्वेज और थ्रू आप कहोगे राइटिंग ऑफ समवन, थ्रू पेंटिंग, लैंग्वेज भी ठीक है, फिर मैं कहूँ कि बोथ बी एंड सी, तो बी एंड सी इज करेक्ट क्योंकि लैंग्वेज भी है राइटिंग भी है, लैंग्वेज उसने पोलिश लैंग्वेज पे स्ट्रेस दी और उसने अपनी राइटिंग के थ्रू लोगों को इनकरेज किया कि स्पीक पोलिश नॉट रशियन, तो ये ध्यान से पढ़ना है, योर लैंग्वेज प्लेड ग्रेट रोल इन स्प्रेडिंग द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म एंड थ्रू हिज राइटिंग्स कैरल कुरपिंजकी इनकरेज द पीपल ऑफ पोलैंड एंड ही स्प्रेड द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म अमंग देम थ्रू हिज राइटिंग्स। तो यहाँ पे आपको ये सारा लर्न करना है और यहाँ पे फोक डांसेस राइट डाउन, यहाँ पे आपने बताना है कि इसने किस क्या क्या कैसे कैसे लोगों में कैसे स्प्रेड की, इसने पोलिश कल्चर को इम्पोर्टेंस दी और साथ में आपको याद रखना है फोक डांसेस, पोलैंड के फोक डांसेस हैं पोलोनाइज एंड मजुर्का, पोलोनाइज एंड मजुर्का, ये पोलिश फोक डांसेस हैं, मजुर्का, राइट डाउन द नेम मजुर्का एंड पोलोनाइज, नोट डाउन फोक डांसेस ऑफ पोलैंड, मजुर्का देख के पूछ लिया, पोलोनाइज से तो आपको पता ही चल जाएगा, ये मजुर्का देके पूछ लिया कि फोक डांस ऑफ विच कंट्री, तो आपने वहां पे बैठे रहना, फिर पोलैंड से तो पता चल ही जाएगा पोलैंड का आएगा, मजुर्का से नहीं पता चलना, फिर नोट डाउन पोलैंड एंड मजुर्का वर द फोक डांसेस ऑफ पोलैंड, क्योंकि इसने पोलिश कल्चर को इम्पोर्टेंस दी थी, कैरल करपंजकी ने अपने कल्चर को इम्पोर्टेंस दी, रशियन कल्चर को नहीं दी थी इसने, ठीक है, तो टू फोक डांसेस आर गिवन इन द बुक, तो वो आपसे पूछे जा सकते हैं, पोलोनाइज एंड मजुर्का फोक डांसर्स थे वहां के। नेक्स्ट, इसके बाद आपका आ जाता है कौन सी जेल्स में चले गए, साइबेरियन जेल्स, साइबेरियन जेल्स में दे प्रेफर टू गो टू द साइबेरियन जेल्स, बट उन्होंने रशियन लैंग्वेज में अपनी इंस्ट्रक्शंस नहीं दी। अब यहाँ पे एक टॉपिक है ग्रिम ब्रदर्स, ये बॉक्स ये आप पहले भी कर चुके हो,
बट फिर एक बार मैं रिपीट कर रही हूँ, ग्रिम ब्रदर्स, जर्मनी के टू ब्रदर्स, जैकब एंड विलहेलम, जैकब एंड विलहेलम टू ब्रदर्स ऑफ जर्मनी, दोनों के बर्थ के ईयर बताए हुए हैं। जैकब एंड विलहेलम जर्मनी की कौन सी सिटी में बर्थ हुआ? हनुआ, हनुआ सिटी में इनका बर्थ हुआ। एंड 1785, 1786, 1785 जैकब विलहेलम, 1786 जैकब बड़ा ब्रदर है, विलहेलम एक साल छोटा है। 1781 का बर्थ पता होगा, ईयर तो अपने आप याद आ जाएगा, 1785, 86, ठीक है। तो ये हैं ग्रिम ब्रदर्स ऑफ जर्मनी। अब इन्होंने क्या किया, बोथ ऑफ देम स्टडीड लॉ एंड ट्रेवल्ड, 6 ईयर ट्रेवलिंग की फ्रॉम विलेज टू विलेज, कलेक्टेड फोक टेल्स, फेयरी टेल्स। अब इन्होंने 1812 में चिल्ड्रन एंड अडल्ट के लिए इनकी जो राइटिंग्स थी ना, दे वर पॉपुलर अमंग चिल्ड्रन एंड अडल्ट। 1812 में दे पब्लिश देअर फर्स्ट कलेक्शन ऑफ टेल्स। इन विच ईयर ग्रिम ब्रदर्स पब्लिश देअर फर्स्ट कलेक्शन ऑफ टेल्स? 1812, 1812 में फर्स्ट इनकी, आप कहोगे कि इन्होंने फर्स्ट टाइम अपना जो भी टेल्स थी उन्होंने पब्लिश करवाई, 1812। एंड देन 33 वॉल्यूम डिक्शनरी वॉज ऑल्सो पब्लिश बाय देम इन जर्मन लैंग्वेज। 33 वॉल्यूम डिक्शनरी वॉज ऑल्सो पब्लिश बाय ग्रिम ब्रदर्स इन जर्मन लैंग्वेज। इन विच लैंग्वेज 33 वॉल्यूम डिक्शनरी वॉज पब्लिश? जर्मन लैंग्वेज। फर्स्ट कलेक्शन कब आई? 1812। अब इन दोज डेज जर्मनी वॉज अंडर द डोमिनेशन ऑफ फ्रांस, जर्मनी वॉज अंडर द डोमिनेशन ऑफ फ्रांस, एंड दे रेज देअर वॉइस अगेंस्ट फ्रेंच डोमिनेशन। ग्रिम ब्रदर्स रेज देअर वॉइस अगेंस्ट फ्रेंच डोमिनेशन। ग्रिम ब्रदर्स के नाम पता होने चाहिए, ईयर्स पता होने चाहिए, बर्थ के सिटी पता होनी चाहिए, कहाँ पे बर्थ हुआ, एंड देन आपको साथ में उनकी कलेक्शंस जो जो उन्होंने पब्लिश किया। फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट उन्होंने अपनी टेल्स को कौन से ईयर में पब्लिश किया? 1812। एंड देन 33 वॉल्यूम डिक्शनरी इन विच लैंग्वेज? जर्मन लैंग्वेज। दे रेज देयर वॉइस अगेंस्ट फ्रेंच डोमिनेशन बिकॉज इन दोज डेज फ्रांस, जर्मनी वॉज अंडर फ्रेंच डोमिनेशन। तो उन्होंने फ्रेंच डोमिनेशन के अगेंस्ट आवाज उठाई थी अपनी, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाते हैं हंगर हार्डशिप रिवोल्ट, इट मीन्स रोमांटिसिज्म के 1वां क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल, तो रोमांटिसिज्म था क्या? लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक मूवमेंट। अब मैं आपसे पूछूं, वाज जॉन गॉटफ्राइड हडर, जर्मन फिलोसफर, उसका बर्थ का ईयर, डेथ का ईयर? वैसे तो इतने इतने डीप जाके देते नहीं है क्वेश्चंस, बट यू हैव टू लर्न, क्योंकि कहीं से भी पेपर डाल सकते हैं, इट्स गिवन, तो दे कैन आस्क। ईयर ऑफ बर्थ, ईयर ऑफ डेथ, ठीक है, लर्न होने चाहिए। मुझे एक बार पढ़ने से याद हो गया 1744 टू 1803, कोई मुश्किल नहीं होते लर्न करने। 1744 टू 1803 आपको मेजनी का भी तो लर्न हुआ है, तो ये भी हो जाएगा। तो इसके बाद, क्योंकि रिस्क नहीं लेना, कोई भी क्वेश्चन आए तो एक नंबर तो जाएगा ना, नहीं आया तो फिर आपने बताना है दास बोल एंड वर्क सीज, पता होना चाहिए कॉमन पीपल के लिए और नेशन के लिए। फिर नेक्स्ट डिलेक रॉयट्स, पेंटर था, फ्रेंच पेंटर, पेंटिंग बनाई, इनकरेज द पीपल ऑफ, कहाँ के लोगों के मनों में उसने नेशनलिज्म भरा? ग्रीस। कौन से ईयर में पेंटिंग बनी? 1824। डिलेक रॉयट्स के बारे में नेक्स्ट, कैरल कर्पिंस्की पोलिश राइटर था, हु इज राइटिंग इनकरेज द पीपल ऑफ पोलैंड एंड स्प्रेड द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म अमंग देम। कौन सी जेल में चले गए पोलिश प्रीस्ट साइबेरिया की? इसने किस कल्चर को इनकरेजमेंट दी? पोलिश कल्चर। टू फोक डांसेस ऑफ पोलैंड,
पोलोनाइज एंड मजुर्का, फोक डांसेस ऑफ पोलैंड, ठीक है। फिर आगे ग्रिम ब्रदर्स, जैकब एंड विलहेलम, कहाँ के थे? फ्रांस के, जर्मनी, जर्मनी। कब बर्थ हुआ? 1785-86 ईयर्स लर्न करने पड़ेंगे, सिटी पता होनी चाहिए। देन कौन से ईयर में फर्स्ट पब्लिकेशन लेके आए अपनी? 1812। और 33 वॉल्यूम डिक्शनरी किस लैंग्वेज में पब्लिश की? जर्मन लैंग्वेज। तो इस वजह से आपको ये सारा, एंड देन किसके अंडर था उन दिनों? जर्मनी, फ्रांस की, फ्रांस के अंडर था। तो ग्रिम ब्रदर्स रेज देयर वॉइस अगेंस्ट फ्रेंच डोमिनेशन। एंड इसके बाद आपका आ जाता हंगर एंड हार्डशिप रिवोल्ट। अब रोमांटिसिज्म एंड लिबरल रिवोल्ट के जितने वन मार्क क्वेश्चन हैं आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए उसमें। ईयर्स, प्लेसेस, नेम सब लर्न होना चाहिए। अब आगे आपके हंगर हार्डशिप रिवोल्ट। हंगर हार्डशिप रिवोल्ट में तो उन्होंने टाइम तक दिया हुआ है सिलेशिया के रिवोल्ट का, 4 जून 2 पीएम 1745 दिया हुआ है ना सब कुछ ऐसा, बिकॉज किसी ने इसको आंखों देखा था। एक जर्नलिस्ट था, नेम ऑफ द जर्नलिस्ट, वेरी गुड, विलहेलम वुल्फ। नेम ऑफ द जर्नलिस्ट, विलहेलम वुल्फ। तो ऐसे वाले क्वेश्चन ही पूछ लेने हैं कि सिलेशिया का रिवोल्ट किसने आंखों, नेम द जर्नलिस्ट हु सॉ दिस इवेंट, सिलेशियन इवेंट, विलहेलम वुल्फ। तो वहां पे सोच विचार में मत बैठ जाना, तो ये तो आता ही नहीं है। विलहेलम वुल्फ सॉ दिस इवेंट, तभी उनके पास एग्जैक्ट डेट टाइम सब कुछ है। अब आगे हंगर हार्डशिप रिवोल्ट, ठीक है। हंगर हार्डशिप रिवोल्ट में आपको सबसे पहले तो याद रखना है कि कैसे यूरोप में, पूरे यूरोप में इकोनॉमिक क्राइसिस आए। 1830 का ईयर, लर्न इट, ईयर ऑफ 1830, 1830 का जो ईयर था वो ग्रेट हार्डशिप, इकोनॉमिक हार्डशिप लेके आया इन यूरोप। 1830, ईयर ऑफ 1830 जो है ना वो आप कहोगे इकोनॉमिक क्राइसिस का ईयर इन यूरोप। होल यूरोप में 1830 में क्या आए? इकोनॉमिक क्राइसिस। इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन यूरोप इन 1830। 1830 का ईयर लर्न रखना, पूरे यूरोप में प्रॉब्लम्स आई थी, ठीक है। अब 1848 में सबसे पहले, बिकॉज यू हैव डन इट बिफोर, के कुछ भी बात होती थी फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रांस में ही होती थी। जैसे मेजनी ने, उसने ड्यूक मेडरनिक ने बोला था, व्हेन फ्रांस लूजेस यूरोप कैचेस कोल्ड। तो अब फिर फ्रांस में ही हुआ सब कुछ, आए पूरे यूरोप में इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन यूरोप। यूरोप में अब इंडस्ट्रियलाइजेशन जिन कंट्रीज में आए, लोग जो हैंडमेड गुड्स बनाते थे दे कुड नॉट कम्पीट विद इंडस्ट्रियल गुड्स, जॉब्स नहीं थी, अनएम्प्लॉयमेंट आ चुकी थी। तो ये तो सब सब्जेक्टिव में चला जाना ना। तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखनी है, फर्स्ट, फिर प्रॉब्लम कहाँ पे आई? फ्रांस। फर्स्ट इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स अकर्ड इन फ्रांस, फ्रांस में फिर सबसे पहले प्रॉब्लम आई। अब फूड शॉर्टेज हो गई इन द सिटी ऑफ पेरिस। पेरिस किसकी कैपिटल है? फ्रांस। देयर वाज फूड शॉर्टेज इन द सिटी ऑफ पेरिस, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, फूड शॉर्टेज हो गई, पीपल केम ऑन द रोड्स अब एंड प्रोटेस्टेड। हु वाज रूलर देन? वेरी गुड, लुईस फिलिप। याद है 1830 में ही बिकेम द रूलर ऑफ फ्रांस। तो लुईस फिलिप फ्लड टू अदर कंट्री, लुईस फिलिप वहां से भाग गया। लिसन अगेन, 1830 के ईयर्स क्या लेके आए फ्रांस में? इकोनॉमिक क्राइसिस। अब फर्स्ट प्रॉब्लम कहाँ पे आई? पेरिस। पेरिस इज द कैपिटल ऑफ फ्रांस। तो पेरिस में फूड शॉर्टेज हुई, अनएम्प्लॉयमेंट वाज देयर, पीपल केम ऑन रोड्स प्रोटेस्टेड, एंड रूलर वाज फोर्स्ड टू फ्ली। रूलर्स जो था वो भाग गया वहां से। हु वाज रूलर? लुईस फिलिप फ्लेड टू अदर कंट्री। नाउ इन फ्रांस नेशनल असेंबली वाज सेट अप। अब फ्रांस में क्या सेटअप हुई?
National Assembly was set up, made France a republic. France kya ban gaya? Republic. And granted suffrage to all male, all adult males above 21 years of age. अब लुईस के भागने के बाद वहां पे क्या सेटअप हुई? नेशनल असेंबली. नेशनल असेंबली वाज सेटअप इन फ्रांस एंड नेशनल असेंबली मेड फ्रांस अ रिपब्लिक, डिक्लेयर्ड फ्रांस अ रिपब्लिक. नेशनल असेंबली गेव राइट टू वोट ओनली टू मेल. ओनली टू मेल बोल रही हूं मैं, हुवर एट द एज ऑफ 21 और अबव. नेशनल असेंबली ने सिर्फ उन्हीं को राइट टू वोट दिया, मेल्स को दिया जो कि 21 और 21 के अबव थे, बाकी किसी को नहीं दिया, वुमेन को तो दिया ही नहीं. तो नेशनल असेंबली वाज सेट अप एंड मेड फ्रांस, डिक्लेयर्ड फ्रांस अ रिपब्लिक. राइट टू वोट वाज सफरेज, यूनिवर्सली मैं बोल रही, सफरेज वाज गिवन ओनली टू द मेल एडल्ट मेल्स हु आर एट द एज ऑफ 21, बाकी किसी को नहीं दिया. एंड नेशनल वर्कशॉप्स वर आल्सो सेट अप इन फ्रांस. नेशनल वर्कशॉप सेट अप की दैट प्रोवाइडेड जॉब अपॉर्चुनिटीज टू द पीपल ऑफ फ्रांस. फ्रांस में जब हंगर हार्डशिप रिवोल्ट हो रहा था तो किसने लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व किया? लुईस फिलिप, नेशनल असेंबली और लुईस 16, नेशनल असेंबली. ऐसे क्या सेटअप कर दी उसने कि लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज मिली? राइट टू वोट दिया कि नेशनल वर्कशॉप सेटअप की थी? नेशनल वर्कशॉप सेटअप की दैट प्रोवाइडेड जॉब अपॉर्चुनिटीज टू द पीपल ऑफ फ्रांस. अब अगर जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी तो हंगर हार्डशिप तो फिर नहीं रहेगी ना, लोगों के पास काम आ गए. तो इसने नेशनल असेंबली ने सेटअप की नेशनल वर्कशॉप दैट प्रोवाइडेड जॉब अपॉर्चुनिटीज टू द पीपल ऑफ फ्रांस. तो अभी इतना. नेक्स्ट इज सिलेशिया. सिलेशिया में सबसे पहले यू हैव टू लर्न द नेम ऑफ जर्नलिस्ट विलहेलम वुल्फ. आपको इस जर्नलिस्ट का नाम लर्न करना है, विलहेलम वुल्फ. तो इसने इवेंट को देखा, दैट्स व्हाई टाइम डेट एग्जैक्ट है उनके पास. तो सिलेशिया एक विलेज and majority of the population in Silesia was of peasants, workers of the factories or weavers. Majority of the population in Silesia was of weavers. One of the contractor or more contractors, who gave orders? One of the contractor. Jada contractors nahi the. One of the contractor gave order to weavers to weave cloth for him. When cloth was ready, contractor lowered the price. This was not tolerated by, क्योंकि पहले कुछ रेट और हुआ, जब क्लोथ रेडी हो गया तो प्राइस डाउन कर दिया. This was not tolerated by, so that's why they protested. अब उन्होंने प्रोटेस्ट किए. ये प्रोटेस्ट कब हुआ? 4 June 2 PM 1845. क्या देखा विलेलम वुल्फ ने? क्राउड आ रहा है वीवर्स का. किस तरफ जा रहा है क्राउड ऑफ वीवर्स? टुवर्ड्स द हाउस ऑफ कॉन्ट्रैक्टर. अब क्राउड ने जाके उसके स्टोर हाउस पे भी अटैक किया, कॉन्ट्रैक्टर के स्टोर हाउस पे भी अटैक किया. कॉन्ट्रैक्टर ने क्या किया? उसने उनको, उनके साथ प्रॉपर उसने फेस किया उनको, पे भाग गया. कॉन्ट्रैक्टर फ्लेड टू अदर नेबरिंग विलेज विद हिज फैमिली मेंबर्स, बट he had to come back to his village within after 2 days, 4 days or within 24 hours. He came back to his village within 24 hours kyunki use shelter nahi mila tha. He came with the help of army. Army fired on weavers. Army ne jo protesting weavers the aake unpe firing kar di kyunki wo to abhi bhi protest pe baithe the. And in this 11 weavers lost their life, and this was only because of hunger and hardship. Silesia mein ab dekho kitne question ban gaye sare one mark. First of all, to Europe ke years batao crisis ke. Kaun sa year hai Europe ka? 1830. First revolt kahan pe hua? Paris. Paris mein kab hua? 1848.
फ्लेड टू अदर कंट्री? क्या सेटअप हुई? नेशनल असेंबली। नेशनल असेंबली ने सफरेज किसको दिया? राइट टू वोट ओनली मेल पुअर एट द एज ऑफ 21 और अबव। एंड साथ में उन्होंने कैसे लोगों की हंगर हार्डशिप की प्रॉब्लम को सॉल्व किया? बाय गिविंग देम जॉब अपॉर्चुनिटीज। फॉर दिस दे सेट अप नेशनल वर्कशॉप्स। तो इस वजह से उन्होंने लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। नेक्स्ट अब स्लेशिया। स्लेशिया का इवेंट किसने देखा? विलहेलम वुल्फ। हु वाज विलहेलम वुल्फ? ही वाज जर्नलिस्ट एंड ही सॉ दिस इवेंट। एंड दिस इवेंट अकर्ड ऑन 4 जून 2 पीएम 1845। मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ द इन स्लेशिया वाज ओ वीवर्स। कितने कॉन्ट्रैक्टर्स ने ऑर्डर किए? ओनली वन कॉन्ट्रैक्टर। जब क्लोथ वॉज रेडी उसने ऐसा किया कि उसने क्लोथ ही नहीं लिया? नो, ही लोअर्ड द प्राइस। क्लोथ तो उसने लेना ही था, ही लोअर्ड द प्राइस एंड दैट्स व्हाई वीवर्स प्रोटेस्टेड। किसके घर पे अटैक किया? कॉन्ट्रैक्टर। किसने सब कुछ आंखों देखा? विलहेलम वुल्फ। उसने देखा कि क्राउड ऑफ वीवर्स मूविंग टुवर्ड्स द हाउस ऑफ कॉन्ट्रैक्टर। उसके स्टोर हाउस पे भी अटैक किया। कॉन्ट्रैक्टर किधर भाग गया? नेबरिंग विलेज। एंड ही हैड टू कम बैक विद इन। किसकी हेल्प के साथ आया? आर्मी ने आते ही क्या कर दी? फायरिंग। सेटलमेंट की के फायरिंग की? हाउ मेनी वीवर्स लॉस्ट देयर लाइफ? 11 वीवर्स लॉस्ट देयर लाइफ इन दिस इवेंट एंड इट वाज ओनली बिकॉज ऑफ हंगर एंड हार्डशिप। तो आज अभी इतना ही करते हैं। हंगर एंड